की है। और अब इसको छील कर और हम इसको पेस्ट बनाएंगे। दोस्तों, हमने इसका छिलका उतार कर इसको पीस काट कर स्लाइसिस बना लिए हैं। और अभी आप देख सकते हैं इसमें से ये बहुत गरम गरम भी है, धुआं उठ रहा है। तो अब हम इसमें सेंधव नमक मिलाने जा रहे हैं। तो ये सेंधव नमक हमने इसमें मिला लिया है। तो सभी प्रकार की खांसी में यह बहुत ही रामबाण है। खांसी में यह अद्भुत कार्य करता है। इसको खाने से सभी प्रकार की खांसी, बच्चे बूढ़े सभी इसको खा सकते हैं, युवा। और यह रक्त अल्पता को दूर करता है, शरीर के लिए पौष्टिक है। चकुंदर को हमने भूनकर गाय के उपलों में उसको भूना है। भूनने के बाद उसको आग से उतार कर उसका छिलका निकाल कर उसके पीसीस स्लाइसिस कर लिए हैं। उसके ऊपर सेंधव नमक डाल लिया और आप इसको डायरेक्ट जो है खा सकते हैं, खाने के लिए तैयार है। और महा औषधि यह बन जाती है। ऐसे आप जो है इसको बच्चों को खाने के लिए दें तो यह बहुत ही पौष्टिक है और शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक है। खांसी में सभी प्रकार के शरीर को पुष्ट करने के लिए, उसको बलवान बनाने के लिए